ये है बच्चों मालवा गिराने वाला ट्रक। इसे इंग्लिश में डंप ट्रक कहते हैं, जो मिट्टी, रेत, पत्थर को एक जगह से दूसरे जगह ले जाता है। ये है बच्चों लंबा सामान ले जाने वाला ट्रक। इसे इंग्लिश में फ्लैट बैक ट्रक कहते हैं, जो कि छड़, लोहे के पाइप और लकड़ी आराम से ढोता है। यह है बच्चों खुदाई मशीन। इसे इंग्लिश में बैकहो लोडर कहते हैं, जो कि खुदाई करता है। यह है बच्चों सड़क दबाने वाली मशीन। इसे इंग्लिश में रोड रोलर कहते हैं, जो कि सड़क को मजबूत और चिकना बनाता है। यह है बच्चों पानी वाला ट्रक। इसे इंग्लिश में वाटर टैंकर कहते हैं, जो कि निर्माण स्थल तक पानी पहुंचाता है ताकि काम सही से हो। यह है बच्चों भारी चीज उठाने वाला क्रेन। इसे इंग्लिश में क्रेन कहते हैं, जो कि भारी चीजों को ऊंचाई तक उठाता है। यह है बच्चों ऊंचाई वाला क्रेन। इसे इंग्लिश में टावर क्रेन कहते हैं, जो कि गगनचुंबी कार्यों को करने में खूब मदद करता है। यह है बच्चों माल उठाने वाला वाहन। इसे इंग्लिश में फोर्कलिफ्ट कहते हैं। यह भारी सामानों को, गत्तों को एक जगह से दूसरे जगह ले जाने में काम करता है। यह है बच्चों छोटा घूमने वाला लोडर। इसे इंग्लिश में स्क्वीड लोडर कहते हैं, जो कि तंग जगह में काम करता है और खूब काम करता है। यह है बच्चों डामर बिछाने वाला मशीन। इसे इंग्लिश में पेवर मशीन कहते हैं, जो कि सड़क पर काली परत बिछाकर रास्ता तैयार करता है। यह बच्चों दबाने वाली मशीन। इसे इंग्लिश में कंपैक्टर कहते हैं, जो कि मिट्टी या सड़क को दबाकर अच्छे से मजबूत बनाता है। यह है बच्चों जमीन समतल करने वाला मशीन। इसे इंग्लिश में ग्रेडर कहते हैं, जो कि सड़क बनाते समय बहुत काम में आता है। यह है बच्चों ऊपर उठाने वाली मशीन। इसे इंग्लिश में बूम लिफ्ट कहते हैं, जो कि ऊपर में चढ़ के ऊपर के कामों को आसानी से किया जाता है। यह है बच्चों कंक्रीट पंप। इसे इंग्लिश में कंक्रीट पंप कहते हैं, जो कि ऊंचाई तक सीमेंट पहुंचाने में काम आता है। यह है बच्चों सीमेंट मिलाने वाला ट्रक। इसे इंग्लिश में सीमेंट मिक्सर कहते हैं, जो कि लगातार घूमते रहता है और सीमेंट को बनाकर रखता है। यह है बच्चों छोटा खुदाई मशीन। इसे इंग्लिश में मिनी एक्सकवेटर कहते हैं, जो कि छोटा छोटा गड्ढे खुदाई करने में काम आता है। यह है बच्चों बुलडोजर। इसे इंग्लिश में बुलडोजर कहते हैं। यह भारी सामानों को हटाने में काम आता है। यह है बच्चों पीछे से सामान गिराने वाला ट्रक। इसे इंग्लिश में डीपर ट्रक कहते हैं, जो कि रेत, मलबा को पीछे से झटका देकर गिरा देता है। यह है बच्चों खुदाई मशीन। इसे इंग्लिश में एक्सकवेटर कहते हैं, जो कि बड़े बड़े खुदाई करने में माहिर होता है।